गाइस, मैं डॉक्टर लक्ष्य सिंह, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। मैं आपको एक सिफ्लेक्सिन ओरल सस्पेंशन बताऊं। सिफ्लेक्सिन एक बहुत ही ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक मेडिसिन है। ये एंटीबायोटिक मेडिसिन ये बैक्टीरिया को ब्रॉड स्पेक्ट्रम तक कवर करके उसको नष्ट करती है। ये एंटीकोल्ड मेडिसिन के साथ दी जाती है ताकि बच्चों को जुकाम बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण हो तो ये जल्दी ठीक होता है। तो ये सिफ्लेक्सिन ओरल सस्पेंशन है। यहाँ तक इसके अंदर ये पाउडर फॉर्म में आती है। यहाँ तक इसके अंदर पानी भर के बच्चों को 2.5 ml तक दी जाती है। 5 साल से कम बच्चों के लिए ये एंटी कोल्ड मेडिसिन के साथ दी जाती है। ये फीवर का सिरप दिया जाता है साथ में, और ये एंटी कोल्ड मेडिसिन दी जाती है। इन तीनों को अगर 2.5 या 3 टाइम दे तो बच्चों के अंदर किसी भी तरह की कंडीशन बुखार जुकाम को ठीक किया जा सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।